हेलो राइडर्स, हमारे यहाँ आई थी ये MT-15 कस्टमर। इसमें ये प्रॉब्लम फेस कर रहे थे कि इनको गियर शिफ्टिंग में डिफ़िकल्टी हो रही थी और कुछ ग्राइंडिंग जैसी नॉइज़ आ रही थी। सो हमारे बाइक एक्सपर्ट ने चेक किया तो पता चला इनका जो क्लच प्लेट है वो वॉर्न आउट है। कस्टमर कुछ दिन में राइड पे जाने वाले थे, सो विदाउट वेस्टिंग टाइम इसका काम भी स्टार्ट करता है। तो सबसे पहले आपको इसकी बैली ओपन कर लेनी है, फिर इसका पुराना वाला इंजन ऑयल रिमूव कर लेना है और साथ ही इसका ऑयल फिल्टर भी निकाल लेना है ताकि कोई पुराना ऑयल बच ना जाए। अभी इसका क्लच प्लेट ओपन करता है। तो सबसे पहले आपको ये स्प्रिंग ओपन कर लेना है। तो ये रही अभी इसकी क्लच प्लेट जो पुराने वाली है, तो उसको अभी रिमूव कर लेते हैं। पुराना वाला प्लेट रिमूव कर लिया, तो अभी इसकी नई प्लेट है। तो सबसे पहले आपको इसको ऑयल लगा लेना है ताकि ये स्लिप ना हो। जो इसके ब्राउन वाले प्लेट है इसको फ्रिक्शन प्लेट कहा जाता है, और जो इसमें जो ग्रे कलर की प्लेट आती है वहाँ उसको स्टील प्लेट बोला जाता है। इसका अभी क्लच प्लेट फिट हो चुका है, तो इसका अभी बाकी के भी पार्ट्स फिट कर रहे हैं। इसका अभी आउटर कवर फिट कर रहे हैं। इसका काम कंप्लीट हो चुका है, तो इसका अभी इंजन ऑयल और ऑयल फिल्टर चेंज कर रहे हैं। अभी सिर्फ इसका चेन क्लीनिंग बाकी है, तो अभी चेन क्लीन कर लेते हैं। अगर आपको भी वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।